अस्सलाम वालेकुम, अली रज़ा आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शुक्रिया। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं कॉलेज से फ्री हुआ हूँ। तो आज हमारे एक ही लेक्चर हुआ है क्योंकि सुबह है बोन फायर पार्टी, तो उसकी हमें टिकट्स मिली है, तो वो भी आपको दिखाऊँगा। तो अभी मैं कुछ जूस वगैरह पीऊँगा, तो फिर चलेंगे घर। तो अभी पीछे ट्रैफिक जारी है, तो अभी मैंने भी या पैदल ही जाऊंगा या फिर रिक्शे से अड्डे तक जाएंगे, तो वहाँ से कुछ खाए पिएंगे, तो फिर चलेंगे घर। मैं बस स्टैंड में आ चुका हूँ, बस लगी हुई है, तो 10-15 मिनट लगेंगे, तो उसके बाद बस में बैठ जाएंगे, तो फिर जाएंगे घर। कम से कम 1 घंटा लग जाएगा घर पहुँचते पहुँचते। सफ़र बहुत है, थक जाते हैं। तो अब इंतज़ार कर रहे हैं बस का, जब टाइम हो तो फिर बैठे और घर जाए। आज जुम्मा लगी हुई है, अभी इसका टाइम नहीं हुआ, कहते 5-7 मिनट पड़े हैं, 7-5 मिनट इधर इंतज़ार करेंगे, 1.5 घंटा, फिर बीच में बैठेंगे। आज रश भी बहुत हो गया क्योंकि जुम्मे के वक्त तो सब कॉलेज और स्कूल वालों को एकदम छुट्टी हो जाती है। मैं पहुंचा हूँ घर। घर आकर मैंने मुँह धोया, तो कोई सूरत वगैरह संभल गई, क्योंकि इतना सफ़र करने के बाद एक बार दिमाग बिल्कुल बंद हो जाता है। तो चेंज किया, बेहतरीन हुआ। तो घर आते वक्त तो मैं बहुत ज़्यादा थक गया था, लेकिन चाय पी तो उसके बाद मैं बिल्कुल फिट हो गया। अब मैंने अपनी मुर्गी का अंडा उठाना, क्योंकि वो ना अंडे उतारती है जहाँ, तो वो ना फिर उसके बाद बिल्ली वगैरह आती है, तो वो या फिर वो अंडे को तोड़ जाती है, या फिर वो पी जाती है अंडा खुद ही। इसलिए वो मैं अंडा उठाऊंगा, तो वो रखूंगा, तो आपको बताऊंगा कि मेरी मुर्गी के कितने अंडे हो गए हैं। तो आइए देखते हैं। तो ये यहाँ पर अंडा उतारा पड़ा है, ये देखो, इस जगह पर ये अंडे उतार देते हैं। यहाँ ये डीजल वगैरह के ड्रम पड़े, यहाँ पर इनको मैं रात को यहीं रहते हैं, टोकरे के नीचे, यहीं अंडा उतार देती है। अंडा बिल्कुल छोटा, जितनी सी मुर्गी है उतना सा अंडा है। तो यहाँ पर मैं इसको रखता हूँ अंडों को। ये अंडे मेरे कम से कम 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 और 20 अंडे हो गए। मुझे उम्मीद नहीं थी कि मेरी मुर्गी इतने अंडे उतारेगी। कुछ कुछ तो बिल्कुल ये छोटे हैं, कुछ दरमियान से, कुछ बड़े भी उतारने लग पड़ी थी। अब फिर छोटे छोटे अपने हिसाब के बेचारे अंडे उतारती है। दिल की ख्वाहिश है कि ये मुर्गी बच्चे निकाले। तो अब अंडे जब देना बंद कर गई, तो मैं देखूंगा, अगर इसने सेवा वगैरह पकड़ लिया तो इसके नीचे अंडे रख दूंगा ये सारे। अगर ना पकड़ा तो किसी और मुर्गी के नीचे अंडे रखूंगा, तो ताकि ये बच्चे निकल आए। तो जब बच्चे निकल आए तो ये फिर माशाल्लाह बड़ी सारी फैमिली बन जाएगी। अभी मैं इन अंडों का बहुत ख्याल रखता हूँ, खुद से भी ज़्यादा इनका ख्याल रखता हूँ, ये टूट ना जाए, या इनको गर्मी वगैरह, अगर ये इनको धूप वगैरह लग जाएगी तो ये फिर बच्चे नहीं निकलेंगे इनमें से। इसलिए इनको धूप से बचाने के लिए छाँव पर रखते हैं, ताकि इनमें से बच्चे निकलें। बॉन फायर की टिकट हमें मिल चुकी है पार्टी की, तो वो आपको दिखाता हूँ। वो छोटी सी चीट है, जैसे ये टिकटें होती हैं, जैसे PSR की टिकट होती है, बहुत बड़ी है। ये छोटी है, इसके ऊपर इनके कॉलेज की स्टंप है और नाम है और सेशन है, और ऊपर लिखा हुआ है कि बोन फायर टिकट्स। ये ऊपर जी नाम लिखा हुआ है, ये सेशन है, और ये बोन फायर टिकट उन्होंने लिखा हुआ है ऊपर कि बोन फायर की टिकट है। टिकट पर ही हमें खाना दिया जाएगा। ये काम उन्होंने गलत किया है, तो इस टिकट पर ही इंटर होना दिया गया। जब इंटर हो जाएंगे तो खाने के वक्त ये टिकट दिखाई जाएगी, तो वो इस टिकट को 2 हिस्सों में तकसीम कर देंगे, मतलब कि फाड़ देंगे। तो इस टिकट पर इंटर होने देंगे। इंटर हो गए तो फिर तो खाना मिल जाएगा, वो इतना मसला नहीं। तो ये टिकट होना लाजमी है, इसलिए हमने इसको संभाल कर रखा हुआ है। तो इंशाल्लाह बोन फायर
सुबह है 4 बजे से लेकर 8 बजे तक इंशाल्लाह। तो आपको पूरा व्लॉग मिलेगा, कहीं नहीं जाना, जुड़े रहना है। तो बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग पार्टी होगी। तो आज का व्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं, मैंने तैयारी भी करनी है पार्टी की, तो आपको सुबह दिखाएंगे इंशाल्लाह। बहुत इंटरेस्टिंग व्लॉग होने वाला है। तो आज का व्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल और दुआ में याद रखना। शुक्रिया।